अरे मोटी भैंस, रस्सी टाइट पकड़, कहीं नीचे गिर ना जाऊं। नीचे बहुत बड़ी शार्क मछली है। हाँ, तुम जल्दी से बस डायमंड निकालो। मैं जल्दी से खुदाई करता हूँ। अरे जानू, और खुदाई करो, डायमंड मिलने वाला है। अरे वह मोटी भैंस, डायमंड मिल गया। अरे हाँ, मुझे भी डायमंड मिल गया। ये ले मोटी भैंस डायमंड। जानू, मुझे और डायमंड चाहिए, जल्दी से खुदाई करो। हाँ हाँ कर रहा हूँ मोटी भैंस। अरे बाप रे, दीवार टूट रही है। अरे हाँ, मेरी भी दीवार टूट गई। नहीं जानू, मुझे और डायमंड चाहिए। जानू, तुम ऊपर आ जाओ, कहीं गिर ना जाओ। अरे बाप रे, मैं तो गिर गया। अरे मैं भी गिर गई। यस, मैं बच गया दोस्तों। जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दो।